क्या कोबरा अपने जहर से इस मॉनिटर लिजार्ड को मार सकता है? क्योंकि इसका एक बूंद जहर कईयों को निपटा सकता है। मॉनिटर लिजार्ड को मारना सांप के लिए कोई आसान काम नहीं, क्योंकि इसकी खाल इतनी ज्यादा मोटी होती है जिसे भेद पाना सांप की भी बस की बात नहीं। लेकिन अगर इस छिपकली ने सांप को काट लिया तो इसके मुंह में मौजूद बैक्टीरिया सांप को बुरी तरह इन्फेक्टेड कर सकता है। जब भी इन दोनों की फाइट होती है तो सांप को यह हर बार तो नहीं मार पाती, क्योंकि कई बार ये खुद सांप की कुंडली में फंसकर मारी जाती है। इसके अंदर की तरफ मुड़े तीखे दांत जब सांप की खाल के अंदर तक का धस जाते हैं तो लाख कोशिश करने के बाद भी सांप अपने आप को छुड़वा नहीं पाता जब तक ये खुद ना छोड़े। जिस तरह न्योला सांप को देखते ही उसे मार देता है, वैसे कुछ हद तक ये भी करती है। सांप क्या इसीलिए बना है कि वो हर जगह से पीला है?